सर बारिश में क्यों भीग रहे हैं आप? अरे दोस्तों, ये बारिश कुदरत के नज़ारे हैं, ये भगवान ने दिए, इसको हमें एंजॉय करना चाहिए। वी शुड लिव विद द नेचर। और ये कहाँ नसीब होती है, कभी नसीब होती है। और ये वाटर के लिए वेरी प्योर फॉर्म ऑफ वाटर। और दोस्तों, आपको मैं एक बात बता दूँ कि मेरे को बारिश में स्विमिंग करना और बारिश में सैर करना बहुत अच्छा लगता है। आई लव टू लिव विद द नेचर, बट एवरीबॉडी हैज़ टू सी हिज ओन बॉडी। मुझे लगता है जब तक आपको कोई एलर्जी नहीं है, आपको बारिश से आपको परेशानी नहीं होगी। बिकॉज जब ये पानी नीचे आ जाता है धरती पे, और धरती पे हम लोग इतना गंद मचा के रखते हैं, कचरा फेंकते हैं, अच्छे से मैनेजमेंट नहीं करते वेस्ट की, उससे मिलके जो हम गंदा एटमॉस्फेयर क्रिएट करते हैं, उससे हमको बीमारियाँ होती हैं। इस बारिश से नहीं होती। एन्जॉय द लाइफ, लिव विद द नेचर, एंड यू नो एन्जॉय योर लाइफ अप टू द हिल्ट। और अपना मैं आपको यही कहूँगा अंत में कि इफ आई कैन डू, एवरीबॉडी कैन डू इट, एंड डेफिनेटली डू इट एंड एन्जॉय द लाइफ and take care. I want to continue with my work. Bye bye. God bless.